दीदी के पास जाती हूँ, उन्हीं से कुछ पूछती हूँ। दीदी मुझे बहुत खांसी हो गई है, तो चलो दीदी के पास जाती हूँ, दीदी से पूछती हूँ कोई दवाई। तो दीदी के पास चलते हैं। दीदी मुझे बहुत खांसी हो गई है, कुछ इलाज बताइए। अरे मैं क्या बताऊं, डॉक्टर के पास दवाई ले आओ जाके। अरे दीदी दवाई से मुझे बहुत डर लगता है, कुछ देसी उपाय बताइए। अरे मैं क्या बताऊं तुमको, दीदी बताओ ना कुछ दवाई, बहुत खांसी आ रही है। बिल्कुल सांस भी नहीं ली जा रही, बता दो ना दीदी। ठीक है, मैं देख के घर में सितोब्लाडी चूर्ण रखा है और शहद रखा है, उसी को चाट लो तुम। ठीक है दीदी, आप सितोब्लाडी चूर्ण और शहद लेके आइए, मैं चाट लूंगी। ठीक है, मैं लेके आती हूँ शहद। अच्छा दीदी जल्दी जाओ। ठीक है मैं जाती हूँ शहद और सितोब्लाडी चूर्ण लेने के लिए। ये रहा सितोब्लाडी चूर्ण और इस डिब्बी में शहद रखा है, तो चलो मैं उठा के ले चलती हूँ। और एक चम्मच भी ले लेती हूँ, उसी में तो चटाएंगे इसको मिलाकर, तो एक चम्मच भी ले आती हूँ। तो ये रहा चम्मच, चम्मच भी ले लेते हैं। ये रही दवाई, तो ले आकर चलो रानी को चटा आते हैं, तो चलो चलते हैं लेकर। लो रानी, मैं सारी चीजें ले आई। अच्छा दीदी सारी चीजें ले आई आप, अच्छी बात है, जल्दी से मुझे चटा दो मिलाकर। हाँ हाँ मैं तुमको चटा देती हूँ। चलो मैं सितोब्लाडी का डिब्बा खोलती हूँ, चम्मच में डाल लेती हूँ उसको। जल्दी जल्दी डालो दीदी, बहुत खांसी आ रही है। हाँ हाँ मैं डाल रही हूँ, मैं डिब्बा खोलती हूँ। तो मैंने चूर्ण कुड़ो लिया है चम्मच में, अब मैं शहद भी इसमें डाल लेती हूँ, फिर अच्छे से मिला लूंगी। तो चलो मैं शहद भी खोल के डाल लेती हूँ इसके अंदर। तो मैंने इसमें शहद भी डाल